नमस्कार। दोहावली में आपका स्वागत है। छायावादी युग के प्रमुख कवियों में श्री जयशंकर प्रसाद का नाम अग्रणी है। प्रसाद की कामायनी आधुनिक छायावादी युग का सर्वोत्तम और प्रतिनिधि हिंदी महाकाव्य है। कामायनी में चिंता, आशा, श्रद्धा, काम, वासना, लज्जा, कर्म, ईर्ष्या, इड़ा, स्वप्न, संघर्ष, निवेद, दर्शन, रहस्य, आनंद नामक 15 सर्ग हैं। 15 सर्गों में जीवन को एक दार्शनिक विस्तार देने की प्रसाद जी की अनुपम कोशिश है। हर सर्ग में मनु यानी मानव की दशा का हृदयस्पर्शी वर्णन और विश्लेषण है, जो जीवन के हर पड़ाव पर, हर पहलू पर प्रकाश डालता है। कामायनी में जीवन की अब तक की मनोवैज्ञानिक और सांस्कृतिक विकास की गाथा व्यक्त की गई है। इसके पात्र मनु, श्रद्धा और इड़ा मानव प्रेम और बुद्धि के प्रतीक हैं। मनु अर्थात मन, इनके दो पक्ष हृदय और मस्तिष्क का संबंध क्रमशः श्रद्धा और इड़ा से सरलता से मिल जाता है। इन प्रतीकों के माध्यम से कामायनी अमर हो गई है, क्योंकि इन प्रतीकों के माध्यम से जीवन का जो विश्लेषण कामायनी में प्रसाद जी ने प्रस्तुत किया, वह आज भी उतना ही सामयिक है जितना कि प्रसाद जी के समय में रहा होगा। मेरी माँ ने मुझे कामायनी सुनाने के लिए कहा। शायद वह मुझे कामायनी पढ़ने के लिए प्रेरित कर रही थी। मम्मी ने पंजाब विश्वविद्यालय से 1960 में हिंदी साहित्य में एमए की उपाधि हासिल की है। वे हिंदी साहित्य की छात्रा हैं और दोहावली बहुत ध्यान से देखती हैं। उनकी प्रेरणा से मैं थोड़ी बहुत साहित्य की ओर आकर्षित होती हूँ। आज मैं अपनी माँ की इच्छा अनुसार कामायनी के कुछ हिस्से आपको सुनाने की कोशिश कर रही हूँ। मैंने कामायनी के दर्शन के 2 भाग चुने हैं, जो कि मुझे सामयिक लगे। इसमें श्रद्धा और इड़ा का आपसी वार्तालाप है। आइए सुनते हैं जयशंकर प्रसाद जी की कामायनी के 13वें सर्ग दर्शन का पहला भाग। वह चंद्रहीन थी एक रात, जिसमें सोया था स्वच्छ प्रात। उजले उजले तारक झलमल, प्रतिबिंबित सरिता वक्षस्थल। धारा बह जाती बिंब अटल, खुलता था धीरे पवन पटल। चुपचाप खड़ी थी वृक्ष पात, सुनती जैसे कोई निजी बात। धूमिल छायाएं रहीं घूम, लहरे पैरों को रहीं चूम। इतने में श्रद्धा का पुत्र कहता है, माँ तू चल आई दूर इधर, संध्या कब की चल गई उधर। इस निर्जन में अब क्या सुंदर, तू देख रही माँ बस घर चल। उसमें से उठता गंध धूम, श्रद्धा ने वह मुख लिया चूम। माँ क्यों तू है इतनी उदास, क्या मैं हूँ नहीं तेरे पास। तू कई दिनों से यूं चुप रह, क्या सोच रही कुछ तो कह। यह कैसा तेरा दुख दुसह, जो बाहर भीतर देता दह। लेती ढीली सी भरी सांस, जैसे होती जाती उदास। यह श्रद्धा का उत्तर है। वह बोली, नील गगन अपार, जिसमें अवनत घन सजल भार। आते जाते सुख दुख तिशिपल, शिशु सा आता कर खेल अनिल। फिर झलमल सुंदर तारक दल, नभ रजनी के जुगनू अविरल। यह विश्व अरे कितना उदार, मेरा ग्रह रे उन्मुक्त द्वार। यह लोचन लोक सकल गोचर, संस्कृति के कल्पित हर्ष शोक। मावाध दिसे किरणों के मग, स्वाति कण से बन भरते जग। उत्थान पतन में सतत सजग, झरने झरते अलिगित नग। उलझन मीठी रोक टोक, यह सब है उसकी नोक झोंक। जग जगता आंखें किए लाल, सोता ओढ़े नींद तम जाल।
सुरधनु सा अपना रंग बदल, वृति संस्कृति नति उन्नति में ढल। अपनी सुषमा में यह झलमल, इस पर खिलता झरता उड़ुदल। अवकाश सरोवर का मराल, कितना सुंदर कितना विशाल। इसके स्तर स्तर में मौन शांति, शीतल अगाध है ताप भ्रांति। परिवर्तनमय है यह चिरमंगल, मुस्काते इसमें भाव सकल। हंसता है इसमें कोलाहल, ये शब्द देखिए आप, हंसता है इसमें कोलाहल। उल्लास भरा सा अंत स्थल, मेरा निवास मधुर मधुर अति कांति। यह एक नीड़ है सुखद शांति। क्योंकि श्रद्धा अपने घर को इतना शांतिमय बता रही है तो इड़ा टोकती है, अरे फिर क्यों इतना विराग, मुझ पर न हुई क्यों अनुराग। पीछे मुड़ श्रद्धा ने देखा, वह इड़ा मलिन छवि की रेखा। ज्यों राहुग्रस्त लेखा सी शशि, जिस पर विषाद की विष रेखा। कुछ ग्रहण कर रहा दीन त्याग, सोया जिसका है भाग्य जाग। फिर श्रद्धा उत्तर देती है, बोली तुमसे कैसी विरक्ति, तुम जीवन की अंधानुरक्ति। मुझसे बिछड़े को अवलंबन, देकर तुमने रखा जीवन। तुम आशामयी चिर आकर्षण, तुम मादकता की अवनत घन। मनु के मस्तक की चिर अतृप्ति, तुम उत्तेजित चंचला शक्ति। मैं क्या तुम्हें दे सकती मोल, यह हृदय अरे दो मधुर बोल। मैं हंसती हूँ रो लेती हूँ, मैं पाती हूँ खो देती हूँ। इसको ले उसको देती हूँ, मैं दुख को सुख कर लेती हूँ। अनुराग भरी हूँ मधुर घोल, चिर विस्मृत सी रही डोल। यह प्रभाव पूर्ण तब मुख निहार, मनुहत चेतन थे एक बार। नारी माया ममता का बल, वह शक्तिमयी छाया शीतल। फिर कौन क्षमा कर दे निश्चल, जिससे यह धन्य बने भूतल। तुम क्षमा करोगी यह विचार, मैं छोड़ूं कैसे साधिकार। इस पर इड़ा उत्तर देती है, अब मैं रह सकती नहीं मौन। अपराधी किंतु यहाँ न कौन। सुख दुख जीवन में सब सहते, पर केवल सुख अपना कहते। अधिकार न सीमा में रहते, पावस से वे बहते निर्झर। रोके फिर उनको भला कौन, सबको वह कहते शत्रु हो न। अग्रसर हो रही यहाँ फूट, सीमाएं कृत्रिम बन रही टूट। श्रम भाग वर्ग बनाया जिन्हें, अपने बल का है गर्व उन्हें। नियमों की करनी सृष्टि जिन्हें, विप्लव की करनी वृष्टि उन्हें। सब पिए मत लालसा घूंट, मेरा साहस अब गया छूट। मैं जनपद कल्याणी प्रसिद्ध, मैं अवनति कारण हूँ निषिद्ध। मेरे सुविभाजन हुए विषम, टूटते नित्य बन रहे नियम। नाना केंद्रों में जलधर सम, घिरहट बरसे ये उपलोपम। यह ज्वाला इतनी है समृद्ध, आहुति बस चाह रही समृद्ध। तो क्या मैं भ्रम में थी नितांत, संहार बद्ध असहाय दांत। प्राणी विनाश मुख में अविरल, चुपचाप चले होकर निर्बल। संघर्ष कर्म का मिथ्या बल, ये शक्ति चिन्ह ये यज्ञ विफल। भय की उपासना प्रणाति भ्रांति, अनुशासन की छाया अशांति। तिस पर मैंने छीना सुहाग, हे देवी तुम्हारा दिव्य राग। मैं आज कचिंतन पाती हूँ, अपने को नहीं सुहाती हूँ। मैं जो कुछ भी स्वर में गाती हूँ, वह स्वयं नहीं सुन पाती हूँ। दो क्षमा न दो अपना विराग, सोई चेतनता उठे जाग। है रुद्र रोष अब तक अशांत, श्रद्धा बोली। है रुद्र रोष अब तक अशांत, श्रद्धा बोली। वन विषम ध्वात, सिर चढ़ रही पाया न हृदय। तू विकल कर रही है अभिनय। अपनापन चेतन का सुख में, खो गया नहीं आलोक उदय। सब अपने पथ पर चलें श्रांत,
प्रत्येक विभाजन बना भ्रांत। जीवन धारा सुंदर प्रवाह, सत सतत प्रकाश सुखद अतः। ओ तर्कमयी तू गिने लहर, प्रतिबिंबित तारा पकड़ ठहर। तू रुक रुक देखे आठ पहर, वह जड़ता की स्थिति भूल न कर। सुख छाह दुह का मधुमय धूप, तूने छोड़ी यह सरल राह। चेतनता का भौतिक विभाग, कर जग को बांट दिया विराग। चित्त का स्वरूप यह नित्य जगत, वह रूप बदलता है शत शत। कण विरह मिलन में नृत्य नरत, उल्लास पूर्ण आनंद सतत। तल्लीन पूर्ण है एक राग, झंकृत है केवल जाग जाग। फिर इड़ा कहती है, मैं लोक अग्नि में तप नितांत, आहुति प्रसन्न देती प्रशांत। तू क्षमा न कर कुछ चाह रही, तू मुझे क्षमा नहीं कर रही लेकिन कुछ चाहती है। तू क्षमा न कर कुछ चाह रही, जलती छाती की दाह रही। फिर श्रद्धा अपना पुत्र इड़ा को देती है, क्योंकि उसके पास तो सिर्फ एक ही निधि है, वो है उसका पुत्र। तू ले ले जो निधि पास रही, मुझको बस अपनी आस रही। रह सौम्य यहीं हो सुखद पांत, अपने पुत्र से कहती है, रह सौम्य यहीं हो सुखद पांत। विनिमय कर दे कर कर्म कांत। तुम दोनों देखो राजनीति, शासक बन फैलाओ न भीति। मैं अपने मन को खोद